यूट्यूब से पैसा हर कोई कमाना चाहता है, लेकिन पता है आपको पैसा कमाने के लिए क्या क्या चीजें जरूरत होती है, किस तरीके से हमको काम करना होता है। आज आपको सब कुछ बता दें। आज हमारे साथ पता है कौन कौन है? इमरान है और अयान है और तैयब जी है। ठीक है, ये तीन लोग हैं, लेकिन हर कोई यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हो, सोशल मीडिया पे काम करके पैसा कमाना चाहते हो, कमाना चाहते हैं। देख सकते हैं हर कोई कमाना चाहता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ हम ही कमाना चाहते हैं। छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, कोई किसी भी एज का हो, हर कोई यूट्यूब पे फेसबुक पे काम करके पैसा कमा सकता है। आपको भी कमाना है तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक देखना, क्योंकि यहाँ पर हम हर चीज बताएंगे कि यूट्यूब पर काम करने के लिए क्या क्या चीजों की जरूरत होती है और किस तरीके से हम काम कर सकते हैं। ठीक है, समझ सकते हैं। सबसे पहली चीज देखिए, ये हमारा चैनल है। ठीक है, हम यहाँ से अर्निंग करते हैं। कैसे करते हैं? जैसे कि अभी आप ये आवाज सुन रहे हो ना मेरी, आपको बहुत अच्छी क्वालिटी मिल रही होगी। यहाँ पर कोई भी शोर नहीं आ रहा होगा, कोई भी नॉइस नहीं आ रही होगी, पीछे से गाड़ी आ रही है, बगल से गाड़ी है, कोई निकल रहा है यहाँ से, कोई भी आपको नॉइस नहीं मिल रही होगी। ठीक है, हमारे साथ जैसे कि ये तैयब जी खड़े हैं। ठीक है, आप बोलिए, देखिए मैं बोल रहा हूँ, जैसे ये बोल रहे हैं, बोलिए आप जी। देखिए ये बोल रहे हैं, ठीक, इनकी आवाज आपको क्लियर सुनाई दे रही होगी। ठीक है, ये कैसे हो रहा है पता है? कैसे पॉसिबल है? ये इस सिर्फ और सिर्फ इस माइक से पॉसिबल हो पा रहा है। ठीक है, अब देखा आपने, गाड़ी निकल गई, इतनी कस से निकल गई, लेकिन आवाज एकदम नाम भर की आई, तो इसको बोलते हैं इंगेज। अब हम जब तक अपनी आवाज को इंगेज अच्छे से नहीं ला पाएंगे, तब तक का हमारी वीडियो अच्छी इंगेजमेंट वाली नहीं बनेगी। ठीक है, आप देख सकते हो हम रोड पर खड़े हैं। ठीक है, रोड पर खड़े तब इतनी अच्छी वॉइस क्लियर हमारी आपको सुनाई दे रही है। ये सिर्फ और सिर्फ इस माइक, ये माइक, ठीक है, जो कि मैं यूज करता हूँ। ठीक, ये लगा हुआ है, इस माइक से ही मैं वीडियो बना रहा हूँ। आपको सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पे काम करके पैसा अगर कमाना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक आपके पास माइक होना चाहिए, अच्छा सा एक ट्राइपॉड होना चाहिए। क्योंकि आप लोग बहुत ज्यादा कमेंट आते हैं कि भैया आप कौन सा माइक यूज करते हो, मुझे भी बताइए, हम भी माइक ले लें। तो मैं हमेशा इस माइक को यूज करता हूं, जो कि आप लोगों ने बहुत ज्यादा कमेंट किए, इसलिए मैंने आपको बताना चाहा। ठीक है ना। और अयान जी देखिए, यहाँ तैयब जी खड़े हैं। ठीक है, अब देखिए मैं जा रहा हूँ इनसे बहुत ज्यादा दूर, डिस्टेंस पे जा रहा हूँ। ठीक है, थोड़ा सा इधर आ जाइए। ठीक है, देखिए अब आप दोनों लोग, सभी लोग आपस में बात कीजिएगा। ठीक है, देखिए आप बोलिए। अयान भाई, जी भाई, देख सकते हैं, देखिए हम इतना डिस्टेंस पर खड़े हैं और तब भी आप वॉइस देख सकते हैं कितनी क्लियर आ रही है। ठीक है, मैं इतना ज्यादा डिस्टेंस पर हूँ। ठीक है, देख सकते हो, बहुत पुरानी है। ठीक है, देख सकते हो कितना डिस्टेंस पर है, तब भी वॉइस क्लियर आ रही है एकदम। ठीक है, पीछे से गाड़ी आ रही है, शोर आ रहा हो, कोई मतलब नहीं है, एकदम वॉइस की क्लियरिटी एकदम एक्यूरेट आ रही है। समझ सकते हैं? इसका मतलब, इसका पता है क्या है? इसका मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम अगर यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे काम करते हैं ना, हमारी वॉइस बहुत मैटर करती है। अगर हमारी आवाज ही नहीं अच्छी आएगी तो लोग कैसे अट्रैक्ट होंगे हमारी वीडियोस पर? ठीक है, हम कंटेंट बनाते जा रहे हैं, बनाते रहे, लेकिन हम अपनी वॉइस को नहीं इंप्रूव कर रहे हैं। समझ सकते हैं? आप एक चाहे ब्लॉगर हो, टेक क्रिएटर हो, कॉमेडी करते हो, किसी भी तरीके के काम करते हो, यूट्यूब पर वीडियोस बना रहे हैं, इंस्टाग्राम पे काम कर रहे हैं, तो आपको ये माइक लेना चाहिए। ठीक है, ये एक ओरिजिनल माइक है। ठीक है, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर डुप्लीकेट माइक बेच रहे हैं अमेजोन पर, फ्लिपकार्ट पर। ठीक है, लेकिन अगर आपको ये माइक खरीदना है, ओरिजिनल माइक खरीदना है ना, तो मैंने इसका लिंक अपने टेलीग्राम पर भी देकर रखा है। ठीक है, इंस्टाग्राम पर भी देकर रखा है, बायो में लिंक लगा हुआ, सिंगल माइक, डुअल माइक, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लगा के रखा है। ठीक है ना, लगा के रखा है। अगर आपको मंगाना है तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा इस माइक के बारे में पूरा डिटेल से मैंने आपको बता दिया। अब इस माइक को कैसे यूज करना होता है, नॉर्मल सी चीज। मेरे पास इस तरीके के दो माइक है। ठीक है, एक ये लगा हुआ, एक ये नया मैंने मंगाया फिर अपने भाई के लिए। इसको ऐसे लेना है। ठीक है, देखिए ये तो मेरा सी टाइप नहीं है, लेकिन ये सी टाइप लगता है। ठीक है, अगर ये आपका सी टाइप नहीं है, मान लीजिए आपका फोन सी टाइप नहीं है, तो आप कैसे लगाएंगे? उसका भी जुगाड़ होता है। मतलब जुगाड़ क्या है, इसका भी एक कनेक्टर आता है, मैं आपको उसको वो भी दिखाता हूँ। ठीक है, देखता हूँ मेरे पास कनेक्टर है कि नहीं। हाँ, ये देखिए, ये कनेक्टर है। ठीक है, ये कनेक्टर, इस कनेक्टर को इस तरीके से हम प्लग कर देते हैं। ठीक है, अब ये क्या है ना, ये हर, मान लीजिए हमारा फोन सी टाइप नहीं है तो अब इसमें भी लग जाएगा। ठीक है, मान लीजिए आपका फोन सी टाइप है तो इसको आप हटा सकते हो। ठीक है, इसको यहाँ पर फिर से लगा सकते हो। ये इसीलिए मैंने बताया कि बहुत से लोग बोलते हैं भैया हमारा तो सी टाइप नहीं फोन है, अब हम क्या करेंगे, हमारा तो मंगाना फोन बेकार हो गया, मतलब माइक मंगाना बेकार हो गया। बेकार नहीं हुआ है। ठीक है, तो इसमें सब कुछ आता है, इसका कनेक्टर आता है, वो मंगा सकते हो। फिर इस तरीके का ये माइक होता है। ठीक है, इसको हम यहाँ से इस तरीके से बटन को ऑन करते हैं। ये बटन को ऑन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं लाइट जलने लगेगी। ठीक है, फिर जब हम कनेक्ट कर देंगे तो ये लाइट ग्रीन हो जाएगी। ठीक है, ग्रीन होने के बाद में फिर इस बटन को हमें 3 बार दबाना होता है। तो नॉइस कैंसिलेशन, जो बगल से गाड़ियां निकल रही, शोर हो रहा है, ठीक है, वो सारी चीज कैंसिलेशन हो जाता है। फिर हमारे पास जो हम बोल रहे हैं सिर्फ वही आवाज आएगी, बाकी नहीं आएगी। ठीक है, ये सारी चीजें इस पर होती हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको क्या ना, इंगेजमेंट मिलता है, इंगेजमेंट। ठीक है,
इंगेजमेंट मिलता है, इससे आपकी वॉइस की क्लियरिटी बढ़ेगी, जिससे आप पैसे कमा सकते हो यूट्यूब से, ठीक है। जब क्लियरिटी होगी तभी तो कुछ इंप्रूवमेंट होगा ना, समझ सकते हो। इंप्रूवमेंट तभी आप कर सकते हो जब आपकी वॉइस में क्लियरिटी होगी, आपका वीडियो इंहेंस होगा, मतलब कि आप वीडियो बहुत अच्छा बना रहे होगे और जो ऑडियंस को कनेक्ट कर रहे हो उससे अच्छे से बात कर रहे हो, काम कर रहे हो, तभी आप यूट्यूब पर एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बन सकते हो, इंस्टाग्रामर बन सकते हो, फेसबुक पर काम कर रहे हो, फेसबुक पर वीडियोस बना के पैसा कमा सकते हो। ये एक क्वालिटी को इनहेंस करने का तरीका होता है, ठीक है, इम्प्रूव करने का तरीका होता है। अगर ये सारी चीजें आपने सीख ली तो समझ लो आपको कोई नहीं रोक सकता है। और इस माइक का यूज जरूर करिएगा, ठीक है। आप कभी भी मतलब इंडोर वीडियोस बना रहे हैं या आउटडोर बना रहे हैं या कभी कहीं भी पब्लिक प्लेस पर बना रहे हैं, तो कहीं भी वीडियोस बना रहे हैं तो इस माइक का बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट है, ठीक है। आप इससे काम कीजिए और इस पर वीडियोस बनाइए। कहीं भी पब्लिक प्लेस पर जाने, किसी भी तरीके का शोर आ रहा है, गाना बज रहा है, कुछ भी हो रहा है, इस माइक में कैप्चर नहीं होता है। जहां हम वीडियोस बनाते हैं ना, वहां पे एक बना हुआ है कुछ, वहां पर डांस का मतलब गाने बजाते हैं वो, ठीक है। वहां पर जब हम लोग वीडियोस बनाते हैं तो गाने बजते रहते हैं, लेकिन हमारे किसी वीडियो में गाना नहीं आता। क्यों? क्योंकि हम ये माइक यूज करते हैं, ठीक है। ये माइक यूज करते हैं, ये देखिए, एक डुअल चैनल आता है, एक सिंगल चैनल आता है, ठीक है। दो तरीके के आते हैं, एक 1700 रुपए का, एक 2400 रुपए के आसपास, 2400-2500 रुपए का। तो आपको जो सही लगता है, ठीक है, वो आप मंगा सकते हो, यहाँ पे सही तरीके से काम कर सकते हो, मेहनत कर सकते हो और वीडियोस बनाकर अपलोड कर सकते हो, उससे पैसा जनरेट कर सकते हो। देखिए, थोड़ा बहुत तो इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा ना, अगर आप यूट्यूब पे काम करने में, मैंने भी किया है, ठीक है, तभी मैं यहाँ तक का आया हूँ। आपको भी थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करेंगे तभी आप आगे बढ़ेंगे, ठीक। तो मैंने ये सारा माइक का आपको बता दिया, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, सिंगल माइक का भी दिया, डुअल माइक का भी दिया। अगर आपको तार वाला माइक लेना है तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, आप तार वाला भी माइक ले सकते हो। वो कम कॉस्ट का होता है, लेकिन बेटर माइक वायरलेस होता है, क्योंकि हम लोग जितना देखो, जितना भी ज्यादा दूर तक जाएंगे ना, सब अच्छे से बिल्कुल वॉइस हमारी कैप्चर होती है, ठीक है। आप एक बार इनको दिखाइए कि देखिए हम यहाँ तक जा रहे हैं, दूर तक जा रहे हैं, ठीक है। देखिए कहाँ तक हमारी वॉइस कैप्चर है, कम से कम इसमें 100 मीटर का, 100 से 200 मीटर का गैप होता है, ठीक है। देखिए इतनी दूर तक हमारे, आपको हमारी वॉइस एकदम क्लियर दिखाई दे रही है। लगभग हम बहुत ज्यादा डिस्टेंस पर हैं, 100 मीटर का तो हो गया होगा, ठीक है। अगर हम यहाँ तक आते हैं और थोड़ा सा आगे जाते हैं तब भी हमारी वॉइस एकदम क्लियर आएगी, ठीक है। यही फायदा है इसका कि ये मोबाइल से अटैच हो जाता है, कनेक्ट हो जाता है और कोई भी तरीके की दिक्कत नहीं क्रिएट होती है, ठीक है। वायरलेस माइक का यही फायदा होता है कि हम कहीं भी किसी भी लोकेशन पे जा सकते हैं, कैमरामैन हमारा कैमरा पर फोकस कर रहा है, हमारे ऊपर फोकस कर रहा है, हमारी वीडियोस पर फोकस कर रहा है और वहां से वीडियो भी खराब नहीं होती है। तार वाले में क्या होता है ना कि हम एक लोकेशन में बंद जाते हैं, मान लीजिए कोई बीच से निकल गया, कोई तार ही हमारा टूट जाए माइक का, तो इसीलिए आपको वायरलेस माइक यूज करना चाहिए और अच्छे से वीडियोस बनानी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा अपनी ऑडियंस को इनहेंस करना चाहिए, ठीक है। अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं आपको कैसा लगा है, ठीक है, माइक हमारी, मतलब कि हमारी वॉइस कैसी लगी बताइएगा। अब आप बोलिए आपको कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है वीडियो में? हाँ, इंस्टा आईडी क्या है तुम्हारी? मेरी एक्स माटी। चलिए मैं इन सभी के तीनों के इंस्टाग्राम स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, जाना इनके चैनल पर, इंस्टाग्राम पर जाइएगा, विजिट कीजिएगा। ये लोग काम कर रहे हैं अच्छा, ठीक है, और मेहनत कर रहे हैं, आगे से ये भी बढ़िया से काम करेंगे ना, काम पैसा कमाएंगे। जी जी पक्का? जी बिल्कुल। चल अब ये भी सीखेंगे और काम करेंगे और पैसा कमाएंगे, ठीक है। सभी लोग पैसा कमाना चाहते हैं, ठीक है। चलिए अच्छे से काम कीजिएगा, मेहनत कीजिएगा, हम सभी के इंस्टाग्राम अकाउंट लगा देंगे, देखिएगा आप लोग जाके और इनको सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। अब मिलता है किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।